हेलो नमस्कार छ यहाँलाई मेरो स्वागत छ मेरो च्यानलमा। तपाईहरुलाई फेरि पनि मेरो भिडियोमा स्वागत गरें। तो दोस्तों, आप लोग को भी स्वागत है मेरा चैनल में और मेरा ब्लॉग में। तो कैसे आप लोग? आशा करता हूँ आप लोग सब अच्छे होंगे, मज़े में होंगे, बढ़िया होंगे। और मैं भी यहाँ पर अच्छा हूँ, मज़े में हूँ। तो बने रहिए मेरे ब्लॉग में अंत तक। तो दोस्तों, आज थोड़ा मुझे सर्दी खांसी हो गया है, इसलिए मैं गले में मफलर बांध के बैठा हूँ, क्योंकि यहाँ से हवा आने से, हवा लगने से खांसी होता है। तो खांसी ना लगे, हवा ना लगे, इसलिए मैं ये बांध के रखा हूँ। तो सब बढ़िया चल रहा है। पहाड़ों में क्या करें दोस्तों, अभी भी बारिश हो रहा है बहुत झमाझम से। तो आज भी वही बारिश का नज़ारा है। आप लोग बने रहिए मेरे साथ में। मैं दिखाऊंगा आज क्या क्या होने वाला है मेरे साथ। तो क्या क्या बातें होगा आपके साथ में, तो मेरे साथ दीजिएगा। भीगी भीगी रातों में तुम ना, ऐसी बरसातों में आओ ना। भीगी भीगी रातों में तुम आओ ना, ऐसी बरसातों में आओ ना। दोस्तों, मुझे बहुत दुख लगा क्योंकि मेरा ब्लॉग का एपिसोड नंबर 10 डिलीट करना पड़ा मुझे मेरे चैनल से, क्योंकि उसमें कॉपीराइट इशू आया था। तो छोटे से क्लिप में मैंने कुछ बैकग्राउंड म्यूजिक डाले थे, उसी के चलते मेरा कॉपीराइट इशू आ गया। इशू हो गया था, फिर उसका क्या करेंगे ना। तो बाद में जाकर फिर पूरा टोटल मेरा चैनल ब्लॉक होने से अच्छा है कि उस वीडियो को मैं डिलीट कर दूँ। तो इसी के चलते मैंने मेरा एपिसोड नंबर 10 को डिलीट कर दिया हूँ। तो बहुत दुख तो लगा मन में, क्या करें। तो आगे ऐसा गलती नहीं करूँगा मैं, क्योंकि अभी नया नया है ना, इसलिए क्या करने से कॉपीराइट होता है इश्यूज मुझे मालूम नहीं था। तो इस बार मुझे में मालूम हुआ, तो इसके चलते मैंने उस वीडियो को निकाल दिया मेरे चैनल से। तो ऐसा बात है दोस्तों, आप लोग बने रहिए मेरे वीडियो में। कुछ ऐसे बातें करेंगे, आगे क्या होगा वो भी दिखाएंगे।
रास्ता बहुत खराब है रे भाई, बारिश के चलते। अरे बाप रे। दोस्तों, बारिश के समय में हालत रास्ता का ऐसा होता है। आपने अभी देखा कितना बड़ा बड़ा पत्थर गिरा था, उसको खुद मैंने हटा के मैं आगे बढ़ा। अगर मैं ऐसा नहीं करता तो फिर दिन भर रुक के बैठना पड़ता है। इसलिए थोड़ा थोड़ा पत्थर जब गिर रहा है खुद को उठा के फेंकना पड़ता है तो जल्दी होगा, नहीं तो फिर उस पत्थर को देख के बैठे रहूँगा तो फिर दिन निकल जाएगा, रात हो जाएगा। इसलिए हमने खुद निकल के उस पत्थर को हटाया और आगे बढ़ा और आपके साथ चाहिए आगे का क्या क्या व्यू होगा वो भी दिखाऊंगा मैं, ठीक है? बने रहिए मेरे वीडियो में। तुझे देखा तो ये जाना सनम, प्यार होता है दीवाना सनम। तुझे देखा तो ये जाना सनम, प्यार होता है दीवाना सनम। अब यहाँ से कहाँ जाए हम, तेरे बाहों में मर जाए हम। तुझे देखा तो ये जाना सनम। हे सोनरीटा, बड़े बड़े शहर में छोटी छोटी बातें होती रहती है। नदी क्या है ये भाई? रोड है या नदी है भाई? तालाब है क्या? तो समंदर है? कोई बताओ भाई, कमेंट करके बताओ भाई। बारिश के टाइम में क्या हो गया भाई रास्ता? रास्ता ये है क्या है भाई? रास्ता का हालत देखिए, आज बहुत पत्थर गिरा है ऊपर से, पहाड़ों से। देखिए ऐसा कैसे चलना पड़ता है, बहुत रिस्क होता है भाई। पहाड़ों में ड्राइविंग करना बहुत रिस्क की बात है भाई, आजकल की ये बरसात के टाइम में बहुत बहुत रिस्क है भाई, बहुत बहुत रिस्क। कहीं कहीं जमीन रिस्क है भाई। तो दोस्तों, आज आपका दोस्त क्या खाएगा खाना में, आगे जाकर मुझे दिखाऊंगा मैं। वैसे मुझे मीट से ज़्यादा वेज पसंद है, तो मैं शायद आज भी मैं वेज खाऊंगा, क्योंकि हमारा सिक्किम में आपको ऑर्गेनिक वेजिटेबल का आइटम मिलेगा, तो वो अच्छा रहेगा आपका सेहत के लिए भी। इसलिए मैं ज़्यादा मीट से ज़्यादा मैं वेज को प्रिपेयर करता हूँ। तो मुझे वैसे नॉन वेज भी खाता हूँ, लेकिन एकदम कम, ज़्यादा नहीं खाता हूँ। तो देखेंगे आज आगे जाकर क्या क्या होगा खाने में, वो भी मैं दिखाऊंगा। आप लोग बने रहिए मेरे वीडियो के अंत तक।
दोस्तों आप देख सकते हो यह बड़ी चट्टान है, बड़े चट्टान में पानी निकल रहा है। चट्टान के अंदर से पानी निकल रहा है, देखिए देखा देखिए। हम खाना इस होटल में खाएंगे, ये पंकज होटल। तो दोस्तों चले खाना खाने। तो दोस्तों मेरा खाना आ चुका है, ये प्योर वेज है। तो मैं आज प्योर वेज राइस खाने वाला हूँ। आप लोग बने रहिए मेरे वीडियो में अंत तक। तो शुरू करते हैं भाई। एक दाल है, तो दोस्तों वीडियो के अंत तक बने रहने के लिए दिल से धन्यवाद।